गुजरात न्यूज पोरबंदरनी વધુ એક ખબરની અસર જોવા મળી છે જેમાં સોની બજારમાં રસ્તો બિસ્માર હોવા અંગે ગુજરાત ન્યૂઝ પોરબંદરમાં વિસ્તૃત અહેવાલ પ્રસારિત કરવામાં આવ્યો હતો ત્યારબાદ તાકીદી આ રસ્તાની કામગીરી હાથ ધરવામાં આવી છે પોરબંદરના સોની બજાર વિસ્તારમાં ઘણા લાંબા સમયથી બિસ્માર રોડ જોવા મળતો હતો મગરની પીઠ જેવા આ રસ્તાને કારણે સોની વેપારી સહિત આ રોડ પરથી પસાર થતા અનેક લોકો મુશ્કેલી ભોગવી રહ્યા હતા आ रस्ताना समारकाम अंगे अनेक वखत नगरपालिकानी पण रजूआतो करवामां आवी हती तेम छतां रस्तानुं समारकाम थयुं न हतुं त्यारे लोकोनी आ समस्या अंगे थोड़ा दिवसो पूर्वे गुजरात न्यूज पोरबंदरमां विस्तृत अहेवाल प्रसारित करवामां आव्यो हतो त्यारबाद हाल पालिका द्वारा सोनी बजार पासे आवेला आ रस्ता पर पेवर ब्लॉक पाथरवानी कामगीरी शरू करी देवामां आवी छे जेने लईने वेपारीओए गुजरात न्यूज पोरबंदरनो आभार व्यक्त कर्यो हतो। नमस्कार, मारुं नाम केवल नांढा छे। मारी दुकान मणिक चौक सोनी बजार पोरबंदर में आवेल छे। अमे GTPL ना सौथी पहला तो खूब खूब आभारी छीए के अमारी रजूआत अमारी वातो सरकार अने नगरपालिका ने पहोंचाड़े छे। रोडना कामकाज चालू थई गया छे। अमारी अनेक रजूआत GTPL मांथी सरकार अने नगरपालिकाओने मळे छे एना अमे सोनी बजार वती हूँ खूब खूब आभार मानु छूं GTPL नो। अमारे सोनी बजार में ब्लॉक पथरावाना है हवे एना पण अमे GTPL ना खूब खूब आभारी है कि अमारी बात है ए लोको पहोंचाड़े है नगरपालिका में अने आपणी सरकार ने अने GTPL ने एक घर जेवुं ज थई गयुं एना माटे अमे खूब खूब आभारी छीए राजभाईना। अने ब्लॉक पथराई है जे सोनी बजार में एमां अमारी एक बीजी दरख्वास्त हती के जे दुकानों नीची है जो रोड थी टच में है कि 4-5 फूट डिस्टन्स आए है हवे अमारी नम्र विनंती है कि खोदी ने ब्लॉक पाथरे नहींतर शू है कि चोमासाना पाणी में तकलीफों रहेवानी है। जे नीची दुकान है ए लोकोने के चोमासानु पाणी से सीधू दुकान में अंदर आई जाए अने ए बाबते अमारी दरख्वास्त है नगरपालिका ने कि ब्लॉक पाथरवा पहला खोदी अने ब्लॉक पाथरे। चूंकि पेवर ब्लॉकनी आ कामगीरीमां पण वेपारीओ द्वारा थोड़ो विरोध दर्शाववामां आव्यो छे। आ रोड पर पेच वर्क करी पेवर ब्लॉकनी कामगीरी थई रही छे जेने कारणे दुकानो करता रोड ऊंचो बनी जाय छे त्यारे चोमासामां दुकानोमां पाणीना भरावानी शक्यताओ वधी जवाने कारणे वेपारीओमां विरोध जोवा मळी रह्यो छे। विपुल राठोड, गुजरात न्यूज पोरबंदर।